माह रमज़ान या गंगा का स्नान अलहमदिल्ला रमज़ान की आमद आमद है हर साल की तरह इस साल भी हम मुसलमान दिल खोल कर नफरी सदकार करेंगे अल्लाह की राह में अपना माल खर्च करना क्या ही बड़ी शहादत है और इन शाह हमारी इबादात में भी भरपूर इजाफा होगा किसी मजहब मतलब में पापों के प्राश्चित यानी गुनाहों की माफ़ी के लिए गंगा में स्नान किया जाता है कई तनहाई में पॉप के सामने गुनाहों का इकरार करके अपने दिल की तसली की जाती है कई मा, मामूली कुर्बानी देकर अपना खाता साफ कर लिया जाता है जरा सोचिए कहीं हम भी इसी तरह रमजान को सिर्फ गुनाहों की माफी का महीना तो नहीं समझ बैठे कि पूरा साल अपनी मर्जी से गुजारा और रमजान में इबादात और सत्कार करके पूरे साल के गुनाहों की माफी करवा ली बेशक ऐसा भी है जिस रबाल से हमारा वास्ता है वो तो इससे भी ज्यादा करीम और अताओं के दरवाजे वाह करने वाला है लेकिन नहीं सिर्फ ऐसा नहीं है इसके यहाँ रमज़ान सिर्फ़ एक महीने के अश्नान का नाम नहीं क्या इस्लाम सिर्फ़ एक महीने का दिन है या सुबह उठने से लेकर रात को सोने तक और शोरी ज़िंदगी में दाखिल होने से लेकर अख्तितम ज़िंदगी तक की बंदगी का नाम है रमज़ान तो दरअसल इसकी मश का महीना है बंदगी और गुलामी के अहसास को तरोताज़ा करने का महीना है कि जब हम इस रमज़ान में अल्लाह के हुक्म पर खाने पीने की वो अशिया जिन्हें अल्लाह त हलाल किया है छोड़ रहे हैं और नफरी इबादतें बढ़ा रहे हैं तो आम जिंदगी में फराइज को कैसे छोड़ सकते हैं या कैसे किसी हराम काम या कबीरा गुनाहों में मुब्तला हो सकते हैं शायद ये अल्फाज हमें कुछ सोचने पर मजबूर कर सके आइए इस रमजान पूरी जिंदगी को दीन पर लाने का भरपूर आजम और अमल करते हैं मसला यह है कि हम इसे बहुत मुश्किल काम समझते हैं हालांकि ये इंतहाई आसान काम है बस जरा सी तवज्जो और कोशिश दरकार है सबसे पहला काम तो अपनी जिंदगी का जायजा लेना है मसलन क्या मेरी इबादत मुकम्मल है क्या मुझे अपनी जिंदगी के फ़राइज वाजबात माहरमत मकरूहत वगैरह का इल्म है क्या मुझे इतना कुरान मजीद सही तल्फ से आता है जितना नमाज में पढ़ना फर्ज है क्या मुझे अपने कारोबार मुलाजमत या किसी भी जरिया आमदनी के तमाम हलाल हराम और फरज़ वाज़ व वाजबात का इल्म है क्या मुझे अपने वालदे बीवी बच्चे बहन भाई रिश्तेदार और पड़ोसियों के वो हुकूक मालूम है जिन्हें अदा ना करने से मैं गुनागार हो रहा हूँ क्या मुझे अल्लाह ताला और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ से करार दिए जाने वाले हराम कामों और कबीरा गुनाहों की फहरिस्त मालूम है क्या मुझे उन बड़ी बड़ी रूहानी बीमारियों का इल्म है जो इंसान को न सिर्फ जहनुमी बनाती हैं बल्कि दुनिया में भी परेशान रखती है मुझ समेत हम में से शायद ही कोई आम आदमी इस बात का दावा कर सके कि उसे इन सब बातों का इल्म है इल्ला माशाल्लाह क्यों ना इस रमजान हम अपनी जिंदगी का बुनियादी जायजा लें अपने गुजश्तः अमाल वाल वा से सच्ची पक्की तोबा करें हमारे जिम्मे जिन फरयज़ वाजुबात की अदायगी लाजिम है उनके अदा करने का मुसम्म इरादा करें और हराम काम और कबीदा गुनाहों से बचने को यकीनी बना आप जानते हैं कि करने के कामों में सबसे अहम काम यह है लेकिन इतना वक्त किसके पास की किताबें पढ़े इतनी सारी बातें पूछने दारिफ्ता जाए या मदरसे में दाखिला ले। लेकिन जनाब जिन एहकाम के पूरा करने के हम जिम्मेदार हैं उनका इल्म हासिल करना तो फर्ज है ना इसका बेहतरीन हल ये हो सकता है कि इस रमजान हम किसी आलिम दीन से खिदमत ले लें और उनसे रोजाना कुछ वक्त अपने घर ऑफिस या महल में इन मौजुआत पर बात करवाई जाए और कुरान ठीक करने के लिए कारी हजरात से वक्त लिया जाए यकीन कीजिए यह हमारी जिंदगी की सबसे मुनाफा बख्श सरमायाकारी होगी इस काम के लिए ज्यादा तजुर्बा रखने वाले अहले इल्म अगर मुयसर ना भी हों तो दीन का हासिल करने वाले पुराने तलबा का भी इंतखाब किया जा सकता है आज ही अपने घर से करीब मस्जिद या मदरसे या जान पहचान वाले और तलबा से राता करके आप ये तरतीब बना सकते हैं और जैसे हम किसी ट्यूटर या कंसल्टेंट का मुआवजा तय करते हैं वैसे ही इस अजीम काम के लिए हम उनसे कुछ मुआवजा तय कर लें और इस काम को कम से कम इतनी अहमियत तो दे ही दें जितनी बच्चे की ट्यूशन या किसी कारोबारी या दफ्तरी काम को दी जाती है यकीन जानिए दुनिया के हर खैर के काम या नफरी सदक से बड़ा काम अपने फरज़ वाजुबात का इल्म हासिल करना है अपने अपने वालदेन और इस तहरीर के मावन भाई सैयद जावेद इकबाल के लिए दुआओं का तलबगार तलबा मलिकमान है